हेलो एवरीवन, रात के बज रहे थे 12:30 और मैं अपनी सूखी खांसी से बिल्कुल परेशान थी। सो मैं आज आपको एक रामबाण रेमेडी बताने वाली हूँ जो मैं हमेशा करती आई हूँ। बिल्कुल सेफ़ है, नेचुरल है। ज़रूर करना अगर आपको भी हो तो। सो काली मिर्च लो, काली मिर्च को बिल्कुल बारीक पीस लो। अगर मिश्री है तो बेस्ट है, उसको भी बारीक पीस लो। नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आप चीनी ले सकते हो। क्वांटिटी आप मेरी वीडियोज़ में देख सकते हो। मैंने एक खुराक का सिर्फ बनाया था, मतलब एक बारी का। इसके बाद 2 चम्मच उसमें घी लो और घी लेने के बाद तीनों चीज़ों को गैस पे गरम कर दो और गरम करने के बाद खा लो। खाने के बाद आपको पानी बिल्कुल नहीं पीना है